हेलो दोस्तों, आज मैं करने जा रहा हूं बोया BY-M1 की अनबॉक्सिंग। मेरे पास ये कुरियर बहुत मुश्किल से आई है क्योंकि हमारे यहाँ टोटल लॉकडाउन चल रहा है। अभी कुछ दिनों पहले कुछ छूट दी गई थी जिसमें मैं इसको ऑर्डर किया हूं और ये मुझे आज डिलीवर हुई है। ठीक है दोस्तों, तो इसकी मैं आज अनबॉक्सिंग करता हूं और मैं अब जो भी वीडियो बनाऊंगा उसमें इसी माइक का यूज़ करूंगा। दोस्तों, अभी मैं जो वीडियो बना रहा हूँ उसमें किसी भी प्रकार का माइक यूज़ नहीं कर पा रहा हूँ। अब मैंने ये नया माइक ले लिया है। अब आपको ये बैकग्राउंड नॉइज़ जो आ रहा है वो सारा कुछ नहीं आएगा मेरे अगले वीडियो पे। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं। मैं कैमरा आपके तरफ घुमाता हूँ, इसके तरफ घुमाता हूँ, आप देखिएगा इसके अंदर है क्या चीज़, क्या क्या मिलता है और इसकी क्वालिटी कैसी है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों शुरू करते हैं हम इसकी अनबॉक्सिंग। हम इसका यहाँ से हम इसका टेप फाड़ लेंगे। ये हमारी बिल और ये है हमारी माइक। देखिए आप, ठीक है, इसे हम ओपन करते हैं। मिलता है एक पाउच। ये क्या है? ये है वारंटी कार्ड। और ये हमारी माइक। ये हमारी माइक। तो हम इसे फाड़ लेते हैं, देखते हैं इसमें क्या क्या है। एक हमारे पास ये माइक का अडॉप्टर है। ये हमारी नेक क्लिप है जो हम अपने शर्ट पर लगाएंगे। हमारा फोन है माइक का, हम इसको ऐसे यहाँ पे लगा देंगे। ये अच्छी तरह से लग गई है, आप देख सकते हो। यहाँ पे हम बैटरी लगा देंगे। हमारे पास एक बैटरी है। अब यहाँ पर मोड है, एक है कैमरा मोड और दूसरा है स्मार्टफोन मोड। ये हो गया कैमरा मोड और ये स्मार्टफोन मोड। ठीक है, ये हमारी 20 फीट की वायर मिली है हमें। हम यहाँ लगा देते हैं। हमारी माइक तैयार। ठीक है दोस्तों, तो हमारी माइक की अनबॉक्सिंग हो चुकी है। आप देखिए हो हमें क्या क्या मिलता है। हम इसको ऐसे भी लगा के देख सकते हैं, ऐसा।
दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। तो दोस्तों अब मैं यूज़ कर रहा हूँ इस माइक की, जो आप देख सकते हो मैंने लगा रखा है, और मैं इसको स्मार्टफोन मोड पे भी रखा है, ठीक है, क्योंकि हम स्मार्टफोन पे यूज़ कर रहे हैं इसलिए। तो दोस्तों कैसी लग रही है आपको आवाज़ इसकी, मुझे कमेंट्स में बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, अगर इसी तरह के वीडियो आपको और देखना हो, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियो आपके लिए बना के लाते रहता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं, आज के लिए इतना ही। बाय बाय।